So okay, let's start today's session. So in the last session, we were discussing about data centers, and we discussed that even if we have this much of uptime, even if your server is reliable 99.9% of time, so even in that case, if you have 1,000 server, there are 63% chances that one of these server may fail. So there is chances of one of the server to fail is 63%. So if you have 1,000 servers, so we can well imagine that if like Google, in the last lecture we have discussed that maybe having more than 4.1 million servers. So how many servers they need to face the failures every time and need to upgrade it? That's why they need a redundant servers. Then in the last lecture, I discussed about that why Facebook become popular. So anyone having any idea? कुछ सोचो क्या क्या कारण होगा फेसबुक के पॉपुलर होने का? So whenever Mark Zuckerberg went to any of the investor, so all of those investors actually readily agree to invest into the Facebook. The reason is of a particular architecture. So Mark Zuckerberg showed that when he first started, it was named as FaceTime, and it was in university only, and then he connected the multiple universities. So he was able to use a very less computing power for this type of computation, so which was not possible earlier. And he was able to show to the investor that even by using a very less number of servers, he can do all the computations very effectively and can run the Facebook for next 2 to 3 years without investing much money, and can gain a lot of money out of that. So that's why investors were very happy, and the architecture he was showing to them. So we will discuss that architecture today. So that architecture is one of the main key breakthrough in the distributed indexing. So it is called the MapReduce architecture. So this actually, this architecture paved the way of a big revolution in 2004. Google didn't realize that this is a that kind of architecture. Google never used this architecture till Facebook started using it. So Facebook actually built their model based on the MapReduce architecture. So in this architecture, there is a one master machine which is developed. So master machine directs the indexing job, which is considered safe, to the many other machines. So it break up indexing into parallel tasks. Before that, before this architecture, in the distributed indexing, we'd never designate one machine as a master machine. So in the, if you have studied distributed systems, so aap logon ne distributed system padha hai kabhi subject? Yes sir. So distributed system में आपने देखा होगा, there is a election algorithm, leader election algorithm, ठीक है, उसमें हम leader elect करते हैं, ठीक है? So ये सारे algorithm आपने देखे होंगे. Distributed system में क्या होता है, every machine is same. So अगर homogeneous system है, so उसमें हम there is one machine which call itself a leader and then it start allocating work to other machines. But in MapReduce, these machines are pre-designated. Some of these machines, which are we call master machines, are pre-designated. And the main task, how to divide the work,
into the parallel task actually rely on these master machines. So master machine assign each task to the item machine from a pool. So here, that's why it is not a truly distributed. So MapReduce architecture is not a truly distributed. So now to divide the machines, we categorize into two type of machines. So we have two type of machine. One is called parsers, another is called inverters. So so here we are making it different from the normal distributed. In a normal distributed, every machine is same, and one of them elected as a master, and then it starts dividing work. But here we have separate set of parser and separate set of inverters. Now whenever input document comes, so we have to split it. So each split is a subset of documents. Suppose you want to do the 1 million documents, you want to index. So you need to split this indexing work into the multiple machine. Let's say you have 1,000 machines available to you and you want to split it. So before MapReduce, in distributed system, there is no clear cut guideline that how to split it. But in MapReduce, so there are clear cut guidelines for doing the same thing. So the first is the parser machine. So there are two type of machine, parser and inverters. So parser machine, so master assign split into a idle parser machine. So there are many parser machine. Let's say out of 1,000 machine that you have, some of these are parser machine. So the master machine, so divide, pick up an idle parser machine to split the document. Parser reads a document at a time and emit term and document pairs. So the main aim of parser machine to read document and generate this term and document ID. So this is generated by the parser machine. So parser writes pairs into the J partitions. So again, this J depends on the kind of task that we have. So each partition for range of terms, let's say one partition is from A to F, all the terms which start with A and or till F are in this partition. All the terms which start from G to P are in this partition, and all the terms from Q to Z are in this partition. Let's say J is 3. So now parser divide the document into three partition. So all the terms which start from A to F are in this, G to P are in this, and Q to Z are in this. So now this is the job of parser, to read the document and put into this partition. Now after parser completes its job, now next job is of inverter. So inverter collects all these terms, document pairs. So we know that there can be many parsers. So each parser is doing its job. Let's say you have 1 million document and you have divided 1 million document, let's say 0.3 million is being done by this, 0.3 million is being done by this, 0.4 million is being done by this. Each of these parser is dividing into the partitions. How many partitions? Again, like in the last slide, we have seen three partition, but it can be more than three. So each parser divides documents into the token pairs of J partitions. Now inverter. Inverter will read, start reading from this partition. One inverter will read one type of partitions, sort it and write in the posting list. So this is the job of inverter. It read one type of partitions from parser one, from parser two, from parser three, and so on, and then sort it and write into the posting list. So complete architecture will look like this. So you have a document, number of documents, let's say these are 1 million document. So the master machine. So सबसे पहले यहाँ master machine होगी. Master machine का काम क्या है कि ये 1 million को divide करना. So पहले वो कुछ document पहले पार्सर को दे देगा, फिर बाकी के डॉक्यूमेंट दूसरे पार्सर को, फिर तीसरे को, एंड सो ऑन, जब तक कि ये पार्सर फ्री नहीं हो जाते. सो कितने डॉक्यूमेंट पार्सर को देने हैं, सो इट कुड बी लेट्स से पहले 100 डॉक्यूमेंट दिए, फिर इसको 100 डॉक्यूमेंट दिए, एंड सो ऑन, एंड देन एक पार्सर फ्री हो जाता है, तो नेक्स्ट मास्टर मशीन विल कीप दिस पार्सर मशीन बिजी. सो मास्टर मशीन का काम क्या है कि
डॉक्यूमेंट उठाना और पार्सल मशीन को देना। जैसे पार्सल मशीन फ्री हो जाएगी, मास्टर मशीन नए 100 डॉक्यूमेंट दे देगी। और ये डॉक्यूमेंट आ कहाँ से रहे हैं? दिस कुड बी स्टैटिक और डायनेमिक। स्टैटिक में तो यानी कि पहले से ही फिक्स है 1 मिलियन रहेंगे, डायनेमिक में नए नए डॉक्यूमेंट आते जाएंगे, तो ये साइकिल चलता जाएगा। मास्टर मशीन का काम डॉक्यूमेंट पार्सल मशीन को देना। अब जो पार्सल मशीन है, वन सीट गेट्स ए डॉक्यूमेंट, ये एक एक करके डॉक्यूमेंट रीड करेगा। उस डॉक्यूमेंट में जितने टोकन्स होंगे उनको पार्टीशन में डिवाइड करेगा। सो हियर आई हैव शोन द 3 पार्टीशन, बट ये जरूरी नहीं है कि 3 हो, ये तो काफी हो सकती है। सो इट कुड बी, ये भी नहीं है कि 26 ही होनी है, कि 26 करेक्टर हैं ए बी सी डी। इट कुड बी डिपेंडिंग ऑन द नंबर ऑफ टोकन, कई पार्टीशन हो सकती है डिपेंडिंग ऑन आवर कलेक्शन। सो ऐसा भी हो सकता है कि काफी पार्टीशन है, एक पार्टीशन ए ए से लेके ए बी तक है, ऐसा भी हो सकता है। सो ऐसे देयर कुड बी मैनी पार्टीशन। सो लेट्स टेक कि अभी फिलहाल के लिए एग्जांपल है कि 3 ही पार्टीशन है। तो पार्सल मशीन ने जितने भी टोकन है इन 3 पार्टीशन में डाल दिए, दूसरे पार्सल ने भी ऐसा किया, तीसरे पार्सल ने भी ऐसा किया। तो जो पार्सल मशीन है इसका काम यही है, डॉक्यूमेंट रीड करना और टोकन में डिवाइड करके ऐसे पार्टीशन में डालना। सो दिस इज अ जस्ट अ जॉब ऑफ पार्सल मशीन। नाउ अगेन द मास्टर मशीन अगेन विल पिक इट अप। मास्टर मशीन को पता चल गया कि ये पार्टीशन में डल गया है। सो मास्टर मशीन विल आस्क इन्वर्टर कि अब वो एक एक करके पार्टीशन रीड करेगा। जो ये वाला इन्वर्टर है, पहला इन्वर्टर, ये सबकी पहली पार्टीशन रीड करेगा, सभी की पहली पार्टीशन ये करेगा। इन्वर्टर 2 सबकी दूसरी पार्टीशन रीड करेगा। इन्वर्टर 3 सबकी तीसरी करेगा। और कितने इन्वर्टर होंगे? जितनी पार्टीशन है। अगर जे पार्टीशन है तो जे इन्वर्टर मशीन चाहिए। सो इन अदर सेंस वी कैन से कि जितने इन्वर्टर है उतनी पार्टीशन में डालेंगे। अब हर इन्वर्टर एक एक पार्टीशन को रीड कर रहा है एंड देन उसके अंदर जितने टोकन्स हैं उनको सॉर्ट करके, उसको सॉर्ट कर रहा है और पोस्टिंग लिस्ट बना रहा है उसकी। तो इन्वर्टर का काम, जैसे पहली पार्टीशन ए टू एफ है, सभी पार्सर ने जो पार्टीशन जनरेट किया है सबको रीड करके देन इट इज जनरेटिंग ए फाइनल लिस्ट। सो फाइनल पोस्टिंग हमारी ऐसे क्रिएट हो जाएगी। दिस फेज इज कॉल्ड मैपिंग फेज। इसमें हमने डॉक्यूमेंट को मैप किया है पार्टीशन में। दिस इज कॉल्ड द रिड्यूस फेज। इसमें हमने पार्टीशन को रिड्यूस किया है इनटू द फाइनल इंडेक्स। सो दैट्स व्हाई दिस इज कॉल्ड द मैप रिड्यूस आर्किटेक्चर। ये क्लियर है? यस सर। सो अब इसी में कॉम्प्लेक्सिटी ऐड करते हैं। ये तो डॉक्यूमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से हमने समझ लिया। लेट्स से डॉक्यूमेंट नहीं है, इमेजेस हैं, ठीक है, इमेजेस हैं, ऐसी 1 मिलियन इमेजेस हैं। अब पार्सर का काम क्या होगा? अब वो इमेजेस में से कुछ फीचर्स एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं। लेट्स से फीचर क्या हो सकते हैं? फीचर कुड बी लो लेवल फीचर हो सकते हैं जो पिक्सल के बेस पे हैं, मिडल लेवल हो सकते हैं जो टेक्सचर या इसके बेस पे हैं, या हाई लेवल फीचर हो सकते हैं जो ऑब्जेक्ट को रिकॉग्नाइज कर रहे हैं। तो अब पार्टीशन क्या है? लेट्स से ट्रैफिक की इमेजेस हैं। ट्रैफिक की इमेजेस में लो लेवल फीचर्स क्या हो सकते हैं? विच रिकॉग्नाइजेस पिक्सल लाइक रोड्स, इस टाइप के पिक्सल्स हैं। तो वो जहां पे भी रोड दिखती है वैसे पिक्सल दिखते हैं, वो उसको अलग में डाल देता है। जहां पे स्काई ब्लू पिक्सल दिखते हैं वो अलग पार्टीशन में डाल देता है। मिडल लेवल में टेक्सचर, अगेन टेक्सचर वो देखता है किस टाइप का टेक्सचर है, रोड का या कार्स का, किसका टेक्सचर है, वो उस टाइप के पार्टीशन में डालते हैं। बट अगर हम हाई लेवल फीचर देखें तो पार्सर क्या करेगा? अगर उसे कार दिखती है तो अलग पार्टीशन में डाल देता है। अगर उसे कोई बिग व्हीकल बस दिखती है तो अलग पार्टीशन में डाल देता है। अगर पेडेस्ट्रियन दिखती है तो अलग पार्टीशन में डाल देता है। तो इमेजेस के केस में पार्सर का काम डिफरेंट है। वो अब इमेजेस को देख के उनको अलग अलग कैटेगराइज कर रहे हैं। अब पार्टीशन भी कोई करेक्टर वाइज नहीं बन रही, अब ऑब्जेक्ट वाइज बन रही है। अगर हाई लेवल फीचर देख रहे हैं, मिडल लेवल देख रहे हैं तो डिफरेंट पार्टीशन बन रही है, लो लेवल देख रहे हैं तो डिफरेंट पार्टीशन बन रही है। इन्वर्टर का काम फिर वही है, वो देखेगा। सपोज पहली पार्टीशन में पार्सर ने जिन इमेजेस में कार दिख रही थी वो पहली पार्टीशन में डाला हुआ है,
तो इन्वर्टर उनको इंडेक्स कर देगा कि इन इन इमेजेस में कार दिख रही है। और इस तरह से दूसरा इन्वर्टर का काम क्या होगा, जहां पेडेस्ट्रियन दिख रहे हैं उनको इंडेक्स कर देगा। इस तरह से इमेजेस भी इंडेक्स की जा सकती हैं। सो व्हेन यू डू द गूगल इमेज सर्च, वो भी इसी टाइप से चलता है। उसी में भी एक सेट ऑफ मशीन का काम, जो पार्सर्स हैं उनका काम है कि बेस इमेज को रीड करके ऐसे पार्टीशन में डालना, और इन्वर्टर वाली मशीन्स का काम है कि इन पार्टीशन से रीड करके उनकी इंडेक्सिंग करना। एंड व्हेन एवर यू सर्च, यू आर सर्चिंग इन द इंडेक्स ओनली। सो इन दिस वे मैप रिड्यूस आर्किटेक्चर वर्क्स। ये क्लियर है सबको? Is it clear to everyone? Yes, sir. So, MapReduce architecture की popularity क्यों हुई? So, this is the architecture जो हमने देखा है। So, it was Dean and Gambert 2004 में start हुआ था। Simple framework without having to write code for distribution part. So, they describe the Google indexing system. Google ने तो 2002 में use करना शुरू किया था। But Google ने इसकी एपीआई ओपन की 2004 में। गूगल ओपन द एपीआई MapReduce इन 2004 एंड गूगल गिव ऑल द एपीआईज दैट हाउ इट कैन बी डन, बट गूगल इज हैज डन इट ओनली फॉर द टेक्सचुअल सिस्टम, दे हैव नॉट मैनेज फॉर द सोशल ग्राफ्स। सो सोशल ग्राफ्स के ऊपर कैसे मैनेज करना है, जैसे फ्रेंड लिस्ट कैसे बनानी है, आपको कौन से फ्रेंड्स आने चाहिए, जब आप कुछ पोस्ट करते हो तो आपका मैपिंग फेज क्या होगा, when you create an account on Facebook, तो map जो parser machine है वो आपको किस तरह से partition में डालेगी, और reduce phase आपकी कैसे indexing करेगा। So there can be multiple parser machine, जो हर parser machine का काम अलग अलग हो सकता है। किसी parser machine का काम सिर्फ text को read करना है, किसी parser machine का काम सिर्फ image को read करना है, और ये scale up कर सकते हैं। जितना ज़्यादा parser machine रखेंगे उसको हम स्केल अप या स्केल डाउन कर सकते हैं। इन्वर्टर मशीन भी इंडेक्सिंग कर रही है, और इसको भी स्केल अप या स्केल डाउन कर सकते हैं। जब जितना स्केल अप स्केल डाउन करेंगे उस हिसाब से हम चेंज कर सकते हैं। और इन सब का टास्क अलग अलग डिफाइन हो सकता है। कोई चीज पार्सर मशीन सिर्फ आपके नेटवर्क से आपके फ्रेंड के बेस पे आपको डिवाइड कर रही है कि आपके कितने फ्रेंड्स हैं। तो इन दिस वे इस मैप रिड्यूस आर्किटेक्चर को कॉम्प्लेक्स किया जा सकता है। So index construction is just a one phase of this MapReduce. So another phase is transforming the term partition index into a document partition index. So term partition के बजाय document को भी partition कर सकते हैं कि किस type का document है, जैसे आपके जो आपने text दिया वो किस type के sentiments को represent कर रहा है, वैसा भी index हो सकता है। So different machine can be used for the different kind of purpose. Term partition, document partition. And that's why MapReduce architecture is very much scalable. और अब इसको use करने के लिए that इसी के कारण big data architecture भी popular होना start हो गया। Because now machines big data architecture क्यों popular होगा? Because the data is increasing. We need machines की scalability चाहिए। आज हमें 1000 parser चाहिए, कल हमें 2000 parser चाहिए, फिर inverter ज़्यादा चाहिए। And इनके लिए base एक ऑपरेटिंग सिस्टम चाहिए था। सो बेस ऑपरेटिंग सिस्टम जो पहले आते थे सर्वर बेस्ड, सो दे वर नॉट गुड इनफ। दैट्स व्हाई हडूप हमें ऑपरेटिंग सिस्टम चाहिए था। एनीवन हैविंग आइडिया कि हडूप पॉपुलर क्यों हुआ? No, sir. So, आपने फाइल सिस्टम पढ़ा हुआ ना, ऑपरेटिंग सिस्टम है। सो फाइल सिस्टम में क्या होता है कि इट डिपेंड्स अपॉन कि आपका आर्किटेक्चर कैसा है। अब आपका जो लॉजिकल एड्रेस सिस्टम है, ये सब आपने मेमोरी मैनेजमेंट सिस्टम आपने आई होप कि आपने अच्छी तरह से ऑपरेटिंग सिस्टम में पढ़ा था, ठीक है। सो लॉजिकल एड्रेस सिस्टम में सपोज 32 बिट है, तो वो डिफाइन करता है कि आपकी मैक्सिमम एड्रेसेस कितने आपके पास हो सकते हैं। सो कितने एड्रेसेस आपके पास होंगे और उस हिसाब से आपकी लार्जेस्ट ब्लॉक्स कितना आप मेमोरी का रीड कर सकते हो।
अगर ब्लॉक साइज मेमोरी का बड़ा नहीं है तो काफी फाइल्स हम रीड नहीं कर पाएंगे, अगर और नंबर ऑफ ब्लॉक्स बढ़ जाएंगे और हमारा जो जो पेजिंग सिस्टम है, जहाँ सेगमेंटेशन एड्रेसिंग कर रहे हो तो सेगमेंटेशन टेबल बढ़ जाएगा, पेजिंग टेबल बढ़ जाएगा। अगर आप ऑपरेटिंग सिस्टम की बुक्स पढ़ोगे तो आप देखोगे पेजिंग सिस्टम के बाद सेगमेंटेशन पढ़ाया जाता है आपको, फिर सेगमेंटेशन पेजिंग पढ़ाई जाती है, फिर ये भी बताया जाता है कि हायरार्किकल पेजिंग करनी पड़ जाती है, बिकॉज जैसे जैसे फाइल सिस्टम बड़ा होना शुरू हो जाता है तो टू एड्रेस लार्ज ब्लॉक्स हमें वो सब कुछ करना पड़ जाता है। तो नॉर्मल ऑपरेटिंग सिस्टम जो थे, अब उनके पास कई टाइप के टास्क होते हैं, जैसे विंडोज कोई यूज कर रहे हैं या कोई सिंपल उबंटू यूज कर रहे हैं, उसके पास बड़े छोटे छोटे प्रोसेसेस भी होते हैं जिनका साइज केबी में होता है, और उनके पास कुछ प्रोसेसेस एमबी में भी होते हैं। तो अब उनको हर तरह की प्रोसेसेस को डील करना है, तो उनके ब्लॉक का साइज ऐसा होना चाहिए कि इंटरनल फ्रेगमेंटेशन भी ना हो और एक्सटर्नल फ्रेगमेंटेशन भी ना हो। ये टर्म्स आपने पढ़ी होंगी ना ऑपरेटिंग सिस्टम में, इंटरनल फ्रेगमेंटेशन एंड एक्सटर्नल फ्रेगमेंटेशन। यस सर। ना ये तो बड़ा कॉमन ऑपरेटिंग सिस्टम में क्वेश्चन होता है कि अगर ब्लॉक साइज बहुत बड़ा ले लेंगे तो इंटरनल फ्रेगमेंटेशन, प्रोसेस का पूरा ब्लॉक तो चाहिए नहीं है तो इंटरनल फ्रेगमेंटेशन हो जाएगी, और ऐसे एक्सटर्नल फ्रेगमेंटेशन भी हो जाती है। तो भी शो हमारे पास जगह बची हुई है, ब्लॉक साइज बड़ा बट किसी एक ब्लॉक को नहीं दे पा रहे, एक प्रोसेस को नहीं दे पा रहे। तो नॉर्मल ऑपरेटिंग सिस्टम के माइंड में तो होता है कि हर तरह के प्रोसेस चलाने। सो देयर वाज अ नीड फेल्ट कि जब इतने बड़े डाटा को डील करना है तब हमें नॉर्मल ऑपरेटिंग सिस्टम से थोड़ा सा हटके कुछ करना पड़ेगा। तो फाइल सिस्टम हमें जो नॉर्मल ऑपरेटिंग सिस्टम के फाइल सिस्टम होते हैं, जैसे आप विंडोज में आप यूज करते हो NTFS, या लिनक्स में यूज करते हो EXT4 अब या EXT6, EXT7, तो जो ये आप यूज करते हो ये नॉर्मल ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए बने। तो हडूप के टाइम पे क्या हुआ, तो हमने हडूप डिस्ट्रीब्यूटेड फाइल सिस्टम HDFS लॉन्च हुआ, जिसमें बहुत बड़े बड़े ब्लॉक भी पॉसिबल थे और वेरिएबल साइज ब्लॉक पॉसिबल थे, विच कुड बी ऑफ साइज 64 GB साइज का ब्लॉक भी पॉसिबल था, और आज की डेट में तो टेराबाइट्स में भी ब्लॉक पॉसिबल है। सो व्हेन फाइल सिस्टम अलाउज मी टू हैव अ दैट मच लार्ज साइज ऑफ ब्लॉक, और लॉजिकल एड्रेस मेरा इतना बड़ा भी जा सकता है, तब उस मोमेंट पे मुझे डाटा को डील करना इजी हो जाता है, बिकॉज आई एम रीडिंग 164 GB ब्लॉक एंड देन आई कैन डू वर्क ऑन दैट पर्टिकुलर ब्लॉक। नॉर्मल ऑपरेटिंग सिस्टम में ऐसा डील करना थोड़ा मुश्किल था, इतने नंबर ऑफ ब्लॉक्स बढ़ जाते थे, उनके फिर एड्रेसिंग सिस्टम में हायरार्की आ जाती थी। दैट्स व्हाई HDFS जब प्रपोज हुआ तो इट वाज प्रपोज्ड ओनली फॉर दीज लार्ज नंबर ऑफ ब्लॉक्स, एंड दे प्रपोज्ड दैट ओनली दिस मस्ट बी यूज्ड फॉर बिग डाटा, नॉट ओनली नॉट फॉर ए नॉर्मल आपकी मशीन्स के लिए दिस इज नॉट सुटेबल, ओनली फॉर लार्ज डाटा दिस इज सुटेबल, तो जिसमें आप लार्ज नंबर ऑफ ब्लॉक्स कर पाओगे। अब हडूप भी पॉपुलर हो गया था, अब हडूप के साथ HDFS जो उसका मेन फाइल सिस्टम है उसके साथ मैप रिड्यूस की ट्यूनिंग काफ़ी अच्छी होगी, बिकॉज नाउ मैप रिड्यूस आर्किटेक्चर वी कैन ईजिली इम्प्लीमेंट ओवर द हडूप, हडूप के ऊपर इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। सो डैट्स वाई ये जो उस टाइम पे फिर टू पॉपुलराइज दिस होल सिस्टम इन 2006-07 पीपल कॉइन द टर्म बिग डाटा, बिग डाटा टर्म कॉइन हुई थी मार्केटिंग के लिए, ताकि ये सारे सर्वर्स, उससे पहले जो सर्वर बिकते थे मार्केट में बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस को, दे वर हैविंग अ नॉर्मल ऑपरेटिंग सिस्टम्स, एंड देन बिग डाटा टर्म के साथ पीपल स्टार्टेड सेलिंग दीज सर्वर्स दैट वी नीड अ न्यू फाइल सिस्टम लाइक HDFS, उसके ऊपर मैप रिड्यूस जैसे आर्किटेक्चर आ जाएंगे, एंड मैप रिड्यूस आर्किटेक्चर हैव कैन हैव मल्टीपल वर्चुअल मशीन्स, कुछ वर्चुअल मशीन का काम पार्सिंग का है, पार्सर बन जाएंगी, कुछ वर्चुअल मशीन इन्वर्टर बन जाएंगी, एंड ओवरऑल मैप रिड्यूस आर्किटेक्चर विल सॉल्व योर प्रॉब्लम ऑफ हैंडलिंग द थिंग्स। तो जो भी क्लाइंट सर्वर कंप्यूटिंग थी अब उसका एक वे चेंज हो गया था, इट इज नॉट कि एक साइड पर क्लाइंट है और एक साइड पर सर्वर है, नाउ यू हैव ए वेरी बिग मशीन हैविंग ए HDFS, उसके अंदर मल्टीपल, उसके ऊपर मैप रिड्यूस आर्किटेक्चर है, मल्टीपल पार्सर मशीन है, मल्टीपल इन्वर्टर मशीन है,
एंड उसी के अंदर ही आपकी वेब सर्वर भी है। तो आप वेब सर्वर के थ्रू यू आर आप इंडेक्स को क्वेरी कर रहे हो, जब वेब सर्वर के थ्रू आप पार्सर या इन्वर्टर मशीन्स को के साथ इंटरेक्ट कर रहे हो। तो ये एक डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम आर्किटेक्चर जिसमें जो क्लाइंट साइड पे लोग हैं वो इजीली कनेक्ट हो पा रहे हैं। सो दे आर नॉट कनेक्टिंग टू वन सेंट्रलाइज सर्वर, बट दिस आर्किटेक्चर के साथ कनेक्ट हो रहे हैं। दैट्स व्हाई दिस स्टार्टेड गेटिंग पॉपुलर। ये क्लियर है सबको? इज इट क्लियर? आगे चलें फिर। कोई डाउट हो तो यू कैन आस्क मी।